नमस्ते एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है ये स्पेशल प्रोग्राम जिसे कहते हैं शून्य टॉक्स। नमस्ते टू एवरीबॉडी हु डोंट अंडरस्टैंड हिंदी टू दिस स्पेशल शो दैट वी कॉल शून्य टॉक्स। एंड इन दिस शो वी हैव डॉक्टर लिम आल्सो नोन एज नागा जीवा विल बी टीचिंग अस समथिंग ऑफ द फिनोमिनाज ऑफ नेचर, समथिंग अबाउट द माइंड एंड हाउ वी कैन काम द माइंड। ये प्रोग्राम डॉक्टर लिम कंडक्ट करते हैं और ये प्रोग्राम में डॉक्टर लिम हमको मन के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी दी सिखाते हैं, कैसे मन को काबू में किया जाए, मन से कैसे काम किया जाए और मन की तकलीफों को कैसे सहन नहीं करने की ज़रूरत है, तो ये सब चीज़ें। अब आज का सब्जेक्ट है जो सिक्स गेट्स, द सिक्स गेट्स ऑफ शून्य, ये जो छः गेट्स है इसी के बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए हम डॉक्टर लिम से बात करेंगे। Today's topic is the six gates of Shunya, and for that I would like to call Dr. Lim and invite him. So stay tuned, I'll just give him a call. Good morning, Dr. Lim. Yeah, morning, morning. Namaste from India. So we are here again live for Shunya Talks, the weekly once in a week event. And today's topic is very interesting, Dr. Lim. It is the six gates of Shunya. And So people, I'm sure, are very excited. So if before we start, can you just give us a little brief idea of what, why six gates? Why gates? Yeah. What is gate is something for you to enter, okay. Actually, it means door, okay. They mean it is the understanding, okay, to open your mind, your understanding into something so that you can understand it and practice it. मैंने सवाल पूछा डॉक्टर लिम से कि ये दरवाजे क्यों नाम दिए जैसे कि, तो दरवाजे का मतलब होता है जहां से आप खोल के अंदर जा सकते हो. So ये वो चीज है जो आप प्रैक्टिस करके आप दरवाजा खोल के नेक्स्ट लेवल तक जा सकते हो, इसीलिए इसका नाम गेट्स है. ओके, ग्रेट. सो there are six gates, as I heard from you and I learned from you, and I think it is very important because now we are practicing every day. And today also morning we did the Shunyathon, the second Shunyathon, 90 minutes, and today we had surprisingly we had 10 people achieve 90 minutes out of so fantastic. And it's really improving. People are having their problems. People understood that meditation is not easy. And even 90 minutes to sit in stillness without imagination, without feeling, they realize that is true meditation. So yeah. Let's start the program, doctor. Yeah. Now you see, meditation may not be simple and all, but it is not too difficult if you understand the whole process. That's why to understand this six gate is very important. All the way, you progress up all the way. अच्छा, मैंने जब बोला कि ध्यान करना बहुत मुश्किल है डॉक्टर है, तो डॉक्टर ने बोला आसान भी नहीं है और मुश्किल भी नहीं है. आपको ये समझना चाहिए कि ये क्या है. अगर आपको समझ में आई, स्पेशली ये छह गेट्स के बारे में आपको समझ में आया, तो आपका जो प्रोग्रेस होगा, आपकी जो कोशिश होगी वो सही डायरेक्शन में होगी और उतना एफर्टलेसली आप कर सकते हो. ये सर. Okay, that's why this the practice of Shunya are two things, you know. First, to practice your focus, your concentration, so that you can concentrate on something, so that your mind will not be disturbed. So after, when your mind becomes stable, the second practice is the awareness, spontaneous awareness. You aware of something, okay, aware of your body, aware of your mind, without using effort. ये जो हमारा ध्यान पद्धति, इसमें दो चीजें होती. पहले तो होता है कि अपने मन को एक चीज पे केंद्रित करना. एक बार मन स्थिर हो गया, केंद्रित हो गया, उसके बाद आपको खुद ब खुद अनुभव होना चाहिए इर्द गिर्द क्या, वो ऑटोमेटिकली होना चाहिए, वो स्पॉन्टेनियस होना चाहिए. आपकी कोशिश के बगैर आपको हर चीजें क्लियरली दिखनी चाहिए. ये होता है सेकेंड लेवल. मतलब दोनों साथ में, एक तो आपकी स्थिरता और दूसरी आपकी अनुभव करने की क्षमता बढ़नी चाहिए. ये जो So concentration is samatha, awareness is vipassana.
Now, that's why sunya, in a full term, actually, it refers to samatha vipassana. अब दो शब्दों का आपको ध्यान रखना है, एक है समता और विपस्यना। समता मतलब जब हम फोकस रखते हैं किसी चीज पे, एक नजर से केंद्रित करते हैं, उसको कहते हैं समता। और विपस्यना मतलब जिस चीज से आपको अवेयरनेस आती है, आपको चीजें क्लियरली दिखती है, उसको कहते हैं विपस्यना। अब हमारे शून्य में शून्य का दूसरा अर्थ ये भी है, दूसरा नाम आप कह सकते हो, समता विपस्यना। ये सब So this samatha vipassana vipassana, the small one, and then one is the major, the maha. This the major one, what do you call? So the first two gate is a minor samatha vipassana. The other four gate is the major samatha vipassana. अब समता विपासना को इस छह गेट्स के बेसिस पे डिवाइड किया गया। जो पहले दो गेट होंगे वो होंगे छोटी समता विपास्यना, और बाकी के चार उसमें मिला के जो होगा वो बड़ी या ग्रेट समता विपास्यना। ये सो या लेट्स कम टू द फर्स्ट टू गेट। फर्स्ट टू गेट इज दैट फर्स्ट यू या मे बी यू कैन हैव सम लिसनिंग। या आई हैव दैट या ये रो I have it on the screen. Now, this six gates is by this Tian Tai, by this Master Ziyi. He's the one who named it into six gates. अगर आप देख रहे हो स्क्रीन पे, मैंने इंग्लिश में रखा हुआ है, ये जो छह गेट्स जिसने नाम दिया है वो मास्टर चई करके है, वो तियन ताई ट्रेडिशन के है, उन्होंने ये नाम दिया है। Yes. Tian Tai is the name of a mountain in China. Okay, is where this Master Ziyi is staying there. Okay, so that this very influential teaching, you know, from this sect. Okay, it influenced until Japan and Korea today. ये Tian Tai जो है, ये एक पहाड़ का नाम है, एक पहाड़ की जगह का नाम है। वहाँ पे ये यू नो चई रहते थे, और वहाँ से इसका जापान और साउथ कोरिया और इधर कोरिया, इन पे काफी प्रभाव हुआ, वो वहाँ की सीख का। यस डॉक्टर। So it is a Master Ziyi that defined the samatha vipassana, okay, into the small one and the big one. Okay, samatha vipassana, Chinese they call it ziguan. Zi means samatha, guan means vipassana. So it's a xiao ziguan, mean the small one, the small samatha vipassana. और मास्टर चई ने ही इसका नाम जो था चाइनीज में, जैसे मेरे को डिफिकल्ट होगा प्रोनाउंस करने को, व्हाट इज द प्रोनाउंसिएशन डॉक्टर इन चाइनीज? ओके, हाँ, सो मैं उसे प्रोनाउंस नहीं करूंगा। तो छोटी समता विपस्यना, ये जो टर्म भी जो बनाया था ये मास्टर चई ने किया था। यस डॉक्टर। ओके, सो द व्हेन यू प्रैक्टिस शून्य, द फर्स्ट एंट्री इज द काउंटिंग the breathing. So in the DXN, what we are teaching people in the sunya is to count 9 to 0, 29 to 0, or reverse counting 99 to 0. This is the first gate, okay, to enter into meditations. अब आप जब शून्य करते हो, हम लोग क्यों आपको बोलते हैं कि 9 से शून्य तक गिनो, 29 से शून्य तक गिरो, 99 से शून्य तक गिरो, ताकि हम पहला दरवाजा खोलना चाहते हैं। और ये पहला दरवाजा, जो पहला दरवाजा है, ये हमारी उल्टी गिनती से शुरू होता है। तो ये उल्टी गिनती से जो शुरू होने वाला है, इसको कहते हैं गेट नंबर वन। ये सर, when you go to many this meditation school, no? The master tell you, okay, you should detach yourself, okay, you should relax yourself, you should this thing. But detachment relax yourself, then you detach, that's not possible. You need to practice to detach from this attachment. अभी आप जाओगे, देखो बहुत सारे मेडिटेशन स्कूल्स है यहाँ पे आज दुनिया में, और सब लोग आपको एक चीज सिखाते हैं, आप डिटैच करो, अपने आप को छोड़ दो, अपने आप को हर चीज से छोड़ते जाओ। लेकिन अगर वो बंदा ऐसा सीख गया तो वो छोड़ना सीखेगा, वो रिलैक्स होना सीखेगा, वो मेडिटेशन नहीं करेगा, कुछ और करना शुरू कर देगा, और वहीं से वो गलत ट्रैक पे जाएगा। तो आपका, हम जो बोल रहे हैं, हम पहले गेट्स के थ्रू कर रहे हैं। तो शून्य में आपका पहला गेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये Many medicine schools, they skip this now. They directly go to the second level, okay, for detachment, for this mindfulness,
for this thing, then the practice may create a lot of problem for the beginner. इसीलिए जो बाकी के स्कूल जब सिखाते हैं वो पहला वाला ये बेसिक स्टेप सिखाते ही नहीं, उल्टी गिनती का वो लोग उसको कंसिडर ही नहीं करते, इसीलिए वो डायरेक्टली सेकेंड थर्ड लेवल में डिटैचमेंट वो सब फिनोमेना में चले जाते हैं, और जो नया बंदा होता है उसको कुछ समझ में नहीं आता, वो प्रैक्टिस ही नहीं कर पाता, कभी ध्यान ही नहीं लगा पाएगा, और ध्यान नहीं लगने की वजह से वो सीख नहीं पाता. यस डॉक्टर. Why reverse counting is important? Because when you do the reverse counting, okay, one breath or one count, okay, so the counting count to count is not too short at all. It's one breath, or of course it's not too long also. Okay, so that when you count, you count at 99, 98, 97. It's not easy because when you count, your mind tries to slot in between, you know, in between the counting. अब ये जब हम उल्टी गिनती करते हैं, ये हर सांस को अंदर जाना बाहर जाना फिर वापस अंदर जाना बाहर जाना, ये हम एक एक सांस को गिनते हैं, ये काफी लंबी समय नहीं है, फिर काफी छोटा भी नहीं है. जब अंदर जाती है सांस, बाहर आती है, फिर दूसरी वाली सांस जब आती है बाती है, वहां पे जो छोटा सा गैप होता है उसमें मन आके डिस्टर्ब करता है. तो 99 से 98, 97 जब जाते हो तो ये छोटे छोटे गैप्स है, ये गैप्स में आके मन आपको डिस्टर्ब करता है, तो इतना ईजी भी नहीं है प्रैक्टिस करना. ये रहो. So when you do the reverse counting, your mind is disturbing you. If you can continue counting and complete the counting, that means you already practice detachment. Without detach your mind, it's not possible to complete the counting. बहुत बेहतरीन. आपने जब 99 से 98 ये गिनती करते करते जाओगे और हर वक्त आप अपना फोकस और अटेंशन नंबर पे रखोगे, सांसों पे रखोगे, और आपने वो काउंटिंग पूरी कर ली, मतलब आपने डिटैचमेंट सीख लिया खुद ब खुद, क्योंकि आपने मन में आए हुए कितने भी विषय हो उसके साथ आपने जुड़े ही नहीं, आपने सीख लिया ऑटोमेटिकली डिटैचमेंट. यस डॉक्टर. Now counting also, one thing I have to remind, not necessarily have to count in English, no? Because many people last time when in meditation, they say they are not good in counting in English. You can count in your local language. अच्छा, गिनती जरूरी नहीं है इंग्लिश में ही गिनना है 99. आपको जैसे ही आपकी लैंग्वेज हो, कोई भी लैंग्वेज हो, उस लैंग्वेज में आपने गिना तो भी चलता है. यस डॉक्टर. सो व्हेन यू प्रैक्टिस रिवर्स काउंटिंग आफ्टर सम टाइम यू फाइंड दैट योर माइंड विल कम डाउन ऑटोमेटिकली. ओके, योर माइंड विल स्टार्ट टू डिटैच फ्रॉम ऑल द डिस्टर्बमेंट ऑटोमेटिकली. ये जो डॉक्टर लिम कह रहे हैं कि जब आप ये उल्टी गिनती करोगे, आप अपने मन के विषयों से दूर होने की जरूरत, वो जब जितनी बार भी डिस्टर्ब करने आएगा आप उसको हटाते जाओगे, आप अपने नंबरिंग पे ध्यान दोगे, आपने ऑटोमेटिकली डिटैचमेंट सीख लिया, आपको कोई एफर्ट नहीं करना पड़ा. आपका एफर्ट तो नंबर गिनने में था, लेकिन आपने एक बहुत बड़ी स्किल डिटैचमेंट सीख ली. यस डॉक्टर. So in many school, because they don't have this first gate, you know, okay, they directly go to the second gate, the third gate, okay. So in order to let the student to have focus, then they watch many methods, you know. One of the most used method is by imagination. So you say you focus your mind on something, maybe on some light, or on and don't let your mind to disturb you. This is what they teach in many school. अच्छा, बाकी जो स्कूल है, बहुत सारे स्कूल है, मेरे हिसाब से तो मेजोरिटी स्कूल में यही सिखाते हैं कि उनको ये फर्स्ट गेट नहीं सिखाते. फर्स्ट गेट से डायरेक्टली उनको स्किप करने के लिए, वो दूसरे गेट में तरफ लेके जाने के लिए, ये फर्स्ट गेट में फिलर डालते हैं. आपको इमेजिनेशन करने बोलते हैं, आपको इमेजिनेशन करने पड़ते कि आपके ऊपर लाइट आ रही है, आप इस पे ध्यान दो, फीलिंग्स पे ध्यान दो. तो ये क्या कर रहे हैं, वो जो गैप है, लैक्यूना है, वहां जहां मन डिस्टर्ब करता है उसको फिल कर रहे हैं, और फिल करने की वजह से आपको एक्चुअली यहाँ डिटैचमेंट नहीं, आपका अटैचमेंट शुरू हो जाता है वो फीलिंग के साथ, वो लाइट के साथ. यस डॉक्टर. This may be a method. But the problem is that not everybody can imagine. You know, this thing. First thing, many people you ask them to imagine, they cannot imagine. This is the one problem. और इसमें देखो, हो भी सकता है, अच्छा जिसको अगर समझ में आया वो प्रैक्टिस कर भी सकता है, लेकिन सब लोगों की सोच नहीं है, सब लोग इमेजिन नहीं कर सकते. तो इमेजिनेशन आप ये ब्लैंकेट रूल नहीं कर सकते कि सब लोग को आएगा या आएगा इमेजिनेशन. आई अग्री ऑन दैट डॉक्टर लिम. व्हाट हैपेंड इज आई वाज अटेंडिंग वन प्रोग्राम
and the master was telling the student to imagine an elephant. The student started telling, I cannot imagine what to do. He's saying, you cannot imagine an elephant, and he started getting because you told this point, I wanted to share that. Yeah. Imagination depends on people. Some people can imagine, some people, they just simply cannot imagine. So this is not a good method. It's not a good method. So imagination, kalpanao se dhyan ko kendrit karna, ekatrit karna, ye sahi tarika nahi. Yes, Ram. And in our last episode, we also said, when you imagine, you tend to go to a perfect stage, no? Okay, some people, some guru tell you, you imagine yourself in a nice garden with all the flower, okay, with all the butterfly flying here and there, make you happy, make you relax. Some master they teach like this. ऐसे भी है जो गुरु लोग जो मास्टर लोग जो सिखाते हैं कि इमेजिनेशन से आप अच्छे बगीचे में जाओ. पिछली बार मैंने ये सिखाया था ना आप लोगों को कि बगीचे में जाओ, बटरफ्लाई देखो, फ्लावर देखो, स्मेल करो, एंजॉय करो. ये वाला भी सही तरीका नहीं है. ये दिस प्रैक्टिस इज यूजलेस बिकॉज व्हाई दिस प्रैक्टिस फर्स्ट थिंग फर्स्ट इट डू नॉट ट्रेन योर माइंड टू डिटैच नो. सेकेंडली You are trying to be in a perfect state. The world is not perfect, you know. Okay, so that when you come up for your meditation, you go to the world, it do not match, no. Okay, it do not match. इसमें दो चीजें क्या गलत है. एक तो चीज ये है कि यहाँ आपको सिखाया जाता है कि डिटैचमेंट, लेकिन आप डिटैच कभी हो नहीं पाओगे. दूसरी चीज, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, आपको परफेक्ट दुनिया के बारे में बताया जा रहा है. आपको ऐसी दुनिया के बारे में जो हो ही नहीं अस्तित्व में. मतलब आप एक परफेक्ट दुनिया का कल्पना रखते हो, लेकिन ये हकीकत की दुनिया वैसी नहीं है. आप इसके ऊपर रखते हो, देखते हो, ये मैच ही नहीं होती है. तो परफेक्शन और इम्परफेक्शन के बीच में ये क्लैश हो जाता है. यस डॉक्टर. Okay, the world is imperfect, you know. How to match your mind to the world? This is yoga. अपने देखो, ये जो आपका मन है और ये दुनिया है, दुनिया और मन को अगर आपको मैच करना है, एक तरह लाना है, इसी को योगा बोलते हैं. यूनियन, इसी को योगा बोलते हैं. यस डॉक्टर. Reverse counting prepare you for the world, no? For the real world. So when in your reverse counting, all the feeling coming in, all the problem coming in, no? We see it at it is okay. This is a thing, okay? So this train us to face the problem squaring. We are not escaping from the problem by imagine a butterfly, imagine the flower, no? We look at the problem, look at it as it is. और हमारे शून्य में हम उल्टी गिनती क्यों करने बोलते हैं? देखो, जब उल्टी गिनती करते हैं तो हमको मन डिस्टर्ब करते हैं. हम इस मन के डिस्टर्बेंस को एक्सेप्ट करते हैं, वो जैसा है वैसा एक्सेप्ट करते हैं, और हम दुनिया के लिए, जो हकीकत की दुनिया है, जो परफेक्ट नहीं है, उसके लिए तैयार हो जाते हैं. क्योंकि जैसे मन परफेक्ट नहीं है, वैसे ये दुनिया भी परफेक्ट नहीं है. इसीलिए हमारा जो तरीका है, जो ये रिवर्स काउंटिंग, ये आपको तैयार करेगा इस इम्परफेक्ट दुनिया में. आपको कैसे मैच हो सकते हैं, आप कैसे उसके स्थिति के साथ मैच हो सकते हो. Yes, doctor. You see the history of DXN. We face a lot of problems, you know. Okay, so many problems. One, we never bring our eyes. Let the problem be, you know, because we are trained to face a problem. DXN की देखो एक proof है कि इतने सालों में इतने problem आए, लेकिन हम आँख झपकते भी नहीं. हम जैसे है वो problem को उसी तरह से देखते, उसी नजरे से देखते, और फिर अपना काम करते रहते, उसकी उसकी उसके भाव में ही नहीं बह जाते. Yes, doctor. So to us, this is the most important gate, you know. If you don't have this gate, then you cannot go to second gate, third gate, fourth gate. This one is the most important one. You miss this one, you miss almost everything. इसीलिए ये जो पहला गेट है, ये फर्स्ट गेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट गेट है. और ये गेट, ये उल्टी गिनती से जो खुलने वाला है, ये सबसे इंपॉर्टेंट गेट है. और इसीलिए हमारे प्रैक्टिस में इसको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है. यस डॉक्टर. Yeah, then coming down, okay, you should prepare yourself for the real world, okay? How? You stop the counting, then you observe the breathing in and out, or just observe the breathing. Now, उसके बाद हम जाते हैं दूसरे वाले गेट की तरफ. जब दूसरे वाला गेट हम लोग बात कर रहे हैं, तब हमारा जो है, हमारा काम है सांसों को देखना, सिर्फ ऑब्जर्व करना. जैसे सांस अंदर जा रही है और बाहर जा रही है, इसको सिर्फ हमको देखना है और फॉलो करना है और कुछ नहीं करना है. यस डॉक्टर. यू जस्ट फील द ब्रीदिंग इन
Then feel the breathing out. It's also not easy. Okay, it's only you can only do it when the mind are very calm. Okay, so you then you can observe the breath in and the breath out, breath in and breath out. So this time your mind is very happy. You know, you stop reverse counting already. So your mind will start to come and disturb you. अभी देखो, आपने 99 से शून्य तक की गिनती पूरी की, उसके बाद आपने गिनती छोड़ दी. अब आप सांसों पे नजर दे रहे हो, सांसें अंदर जा रही है, बाहर आ रही है, आप सिर्फ नजर दे रहे हो. अब मन बड़ा खुश हो गया क्योंकि आपने अभी गिनती का काम छोड़ दिया, तो मन खुश हो गया. खुश हो गया वो आके आपको डिस्टर्ब करना वापस चालू हो गया. अब क्या करोगे आप? यस डॉक्टर. सो व्हेन वी ऑब्जर्व द इन एंड आउट नो देन अल्टीमेटली वी ऑब्जर्व द बॉडी. जब हम सांसों को अंदर बाहर जाते हुए देखते हैं, उस पर नजर रखते हैं, एक तरह से हम पूरे शरीर को देखना शुरू कर देते हैं. Yeah, so that this is automatic, you know. Then you observe the body, okay. Then you observe the feeling, okay. Sometimes when you sit down, your leg are very painful. Sometimes you sit for some time, you feel very restless, no. I doesn't want to continue anymore. You feel restless, no. So whatever is the feeling, okay, you just look at it, you know, as it is. You know why I was smiling? Because whatever you're saying is exactly what you go through. You know, that 90 minutes tells you everything. अच्छा, मैं इसलिए मुस्कुरा रहा था, जो डॉक्टर लीम बता रहे हैं वो सही बता रहे हैं, क्योंकि आप जब ये प्रैक्टिस करते हो, आप जब ध्यान देते हो, तो आपका पहला जो है आपका मन, आप जब सांसों को अंदर बाहर की तरफ ध्यान देते हो, तो आपका ध्यान शरीर की तरफ भी जा रहा है. आपको अभी एहसास होने लगता है, दर्द का महसूस होने लगता है, आपको फीलिंग महसूस होती है, यहाँ वहाँ क्या हो रहा है, आपको ये और भी खुद ब खुद एहसास होना शुरू हो जाता है. यस डॉक्टर. So you try to maintain your mind in serenity, you know, as long as you can. Okay, this thing. This practice is important because when you get out from meditation, so next time when you face the real life, no, okay, you can still use this observation of this counting to calm down your mind. अब जब हम प्रैक्टिस करते हैं ये उल्टी गिनती और उसको सहन करते वक्त जो भी तकलीफें हो रही है, उस वक्त हम तैयार हो रहे हैं आने वाले जो हमारी असली दुनिया में जो सामना करने की. क्योंकि जब ऐसा कोई वाक्या जिंदगी में आता है, जब किसी तरह हमारे पे तकलीफ आ जाती है, कुछ सहन करने की बात आती है, तब हम उल्टी गिनती करके एक तीसरे व्यक्ति की तरफ से उसको देख सकते, उसको सहन कर सकते, उसको समझ सकते और उसको संभाल भी सकते. ये जरूर. So when you go to the work, you meet a difficult boss, in a family, noisy, you know, people are quarreling and this thing. So when all these things come to you, okay, you observe it as it is. तो जब आप शून्य प्रैक्टिस करने के बाद जब आप जाओगे वापस ऑफिस में, जाओगे गुस्से वाला बॉस मिलेगा, या परिवार में जाओगे वहां पे फिर से झगड़े वगैरह, तो इस बार तुम उस चीज को जैसा है वैसा देखोगे. तुम बॉस को बॉस की नजर से, परिवार के व्यक्ति को परिवार की व्यक्तियों की नजर से देखोगे, खुद अफेक्ट नहीं होगे. ये बहुत ही बेहतरीन फीलिंग आएगी आपके अंदर. यस डॉक्टर. सो व्हेन यू प्रैक्टिस लॉन्ग एनफ नो यू बिकम वेरी स्ट्रांग मेंटली बेस्ड. सो व्हाटएवर कैलामिटी, व्हाटएवर डिफिकल्टी, व्हाटएवर हैपन, यू नो, यू विल टेक इट एज इट इज. आपने जितना इसको प्रैक्टिस किया, आप उतने तैयार हो जाओगे, उतने स्ट्रांग हो जाओगे, और फिर जिंदगी में कोई भी कैसी भी मुसीबत आए, आप उसका सामना कर सकते हो जैसा है वैसे, बिना डरे. यस डॉक्टर. So first you go reverse counting, your mind become calm. What do you call? As far as you can practice now, okay. At one time you realize, hey, I no longer observe my breathing anymore. Then it means your mind already disturbed. आप देखो, जैसे practice शुरू करते हो, पहले उल्टी गिनती पे ध्यान दो, उल्टी गिनती करो, उसके बाद सिर्फ सांसों पे ध्यान दो. फिर एक वक्त ऐसा आ जाएगा जब आपको सांसों पे भी ध्यान नहीं होगा, तब आपको पता चलेगा आपका मन वहां नहीं है. ओके. ये सब. या देन आफ्टर दैट यू गो बैक टू रिवर्स काउंटिंग. नाउ यू व्हेन यू गो बैक टू रिवर्स काउंटिंग, यू नो नीड टू काउंट 99 टू 0 अगेन एंड ऑल. नॉर्मली यू काउंट 9 टू 0, 9 टू 0 सेवरल टाइम अंटिल यू बिकम सीरीन अगेन. जब ऐसा सिचुएशन आता है, जब आप गिन रहे हो और जीरो तक आ जाते हो, फिर सांसों पे ध्यान दे रहे हो, अब आपका मन भी कहीं तो चल गया, आपका ध्यान सांसों पे है नहीं,
मन भटक गया है, तो मन को वापस लाने के लिए 9 से 0 तो गिनना शुरू कर दो, ये सीरीज में गिनो। जब तक वापस आप वो सीरेनिटी, वो शांति का अनुभव आप वापस नहीं करती हो जैसे आपने पहले अनुभव किया था। यस डॉक्टर। So when is then the alternating between reverse counting, following the breath, after that go back to reverse counting and go forward. This kind of alternating we call it small samatha vipassana. ये जो अभी डॉक्टर ने कहा कि हम लोग पहले उल्टी गिनती करते हैं, फिर सांसों पे नजर देखते हैं, फिर अगर वो भटक गया मन तो वापस आते, वापस ध्यान देते हैं, और वापस उल्टी गिनती करके वापस अपने मन को वापस अपने सांसों पे फोकस करने लगाते थे। ये जो बार बार ये चक्कर जो हम करते हैं, इसको कहते हैं छोटी विपास समता विपासना। यस When डॉक्टर। come to the second gate, this vipassana, they also, some gurus ask you to be mindful, train up your mind, be mindfulness. No, we don't train for mindfulness, no. This is the thing. The awareness is spontaneous. It automatically we have awareness, no. You do not need to train. Okay, but if you want to train, so they try to become mindful, no? Okay, they drink the water, so do as we always say, oh, they touch the grass, or they feel the water, they drink slowly, then everything becomes slow motion, they walk also walk slowly, they do everything also do slowly, try to be mindful. That is wrong practice. ये जो दूसरी लेवल में जब जाते हैं ध्यान की स्थिति में, जब अब यहाँ पे लोग कुछ कुछ गुरु लोग उल्टा पुल्टा सिखा देते हैं, उस वक्त उनको बोलते हैं माइंडफुल बनने के लिए, लेकिन माइंडफुलनेस हम लोग नहीं सिखाते क्योंकि उसका कुछ फायदा नहीं है। वो तो ऑटोमेटिकली आना चाहिए, अवेयरनेस खुद से खुद आनी चाहिए। खुद तुमने ग्लास लिया, उसको कितना ठंडा है, किस धीरे धीरे पिया, स्लो मोशन में काम किया, एक जॉम्बी की तरह आप सब कुछ करने लगे, तो एक पूरा पूरा जो आपका पर्पस है वो बिगड़ जाएगा। इसीलिए ये जो गेट्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये डॉक्टर। So this two practice you have to be very careful. So of course sometimes we always use a monkey and donkey, to advise people. Okay. Some people they just all relax, relax, throw everything. That is not detachment, that's a monkey. अभी हम लोगों ने बहुत अच्छा दो कंपैरिजंस किए हुए हैं जो गलत चीजें होती है। एक होता है बंदर की तरह, एक होता है गधे की तरह। एक जो बंदर की तरह, ये सब छोड़ दो छोड़ दो, ये करो सब कुछ छोड़ छोड़ के, ये बंदर वाला तरीका हुआ अपनी ध्यान करने का। ये जो क्या Then the second one, they become slow, everything is slow, the face become ओके poker face, they become like zombie, everything so this thing, and they are not friendly, They are not friendly. You ask them anything, so they are very alert to this thing, they answer to you slowly, slowly, sometimes they refuse to answer to you also. Actually, they are detached with the whole world, doctor. No, he become donkey. You ask him anything also, sometimes they refuse to entertain you, no? They very aloof. जो दूसरा दूसरा जो बताया है ना प्रैक्टिस का तरीका, वो गधे की तरह है। आ वो गधे की तरह सब कुछ धीरे धीरे करेगा, अपना करेगा, दुनिया उससे बात करेगी नहीं करेगी, अपना अपना चेहरा, वो जो पोकर फेस चेहरा लेके चलेगा, एक जॉम्बी की तरह, मुर्दे की तरह ही जिंदगी जिएगा, वही उसका तरीका। आप उससे बात करो, वो बात भी ठीक से नहीं करेगा, उस एक ही स्टाइल रहेगी, तो ये सही तरीका नहीं है। यस डॉक्टर। So these are the first two gate. Okay, you alternate reverse counting, follow the breath, something for it. Then you can practice now. Then at one time, okay, your mind will suddenly enter into a very serene stage. Then we go to आप gate ये three. Gate three, gate आप three. जो है या आप जब ये सांसों पे ध्यान दोगे, उल्टी गिनती करोगे, सांसें अंदर बाहर जा रही है इस पे फॉलो करोगे, वापस जाओगे, ये जब आप चर्निंग प्रोसेस करोगे, पहला दूसरा गेट करते करते, ये करते करते आप अभी जाओगे तीसरे गेट में। अब आप ऑटोमेटिकली तीसरे गेट में जाओगे। यस डॉक्टर। At this stage, no, many things happen at all. Some people they feel that they don't feel the body, they don't feel the leg. Sometimes they don't feel feel the. It's not that they don't feel, no. Whatever in the surrounding, whatever the body will not affect them anymore, no. So they enter a kind of very blissful state. इस अवस्था में जब मन एक ऐसे स्टेज में पहुंचता है जब बहुत ही अप्रतिम शांति का अनुभव होता है,
ना एहसास जो होता है शरीर का एहसास, अपने खुद का होने का एहसास, ये कहीं ना कहीं लुप्त होता हुआ दिखाई देता है और वो एक अलग स्थिति में पहुंच जाता है। ये बहुत ही अलग अनुभव, एक अतीम अप्रतिम शांति का अनुभव ये स्टेज में मिलता है आपको, तीसरे गेट में। यस डॉक्टर, We say this, there are three, four level, no, for us to become a peacefulness. First, reverse counting, your mind become calm now, okay? Then you become blissful, you become happy, peaceful. Then ecstasy, you know, okay? Sometimes you release of your the energy inside the body, okay? Then you throw this away, then you enter the samadhi where your breathing stop or almost stop. अब ये देखो, आपको जब आप ये रिवर्स काउंटिंग और फॉलो द ब्रेथ करोगे तो आपको पता चलेगा आप ये चार अवस्थाओं में से गुजरोगे। पहले तो आपको एक अप्रतिम शांति का अनुभव होगा जब शुरुआत में ये करोगे, फिर उसके बाद आपको अच्छा लगने लगेगा, बहुत अच्छा एक टाइप का एक्साइटमेंट आएगा, एक ये फीलिंग होगी। और उसके बाद आप तीसरे इसमें वापस अपना जो है वो अनुभव ही नहीं होगा। कई कई लोगों को ऐसा सिचुएशन होता है कि उनको कुछ एहसास ही नहीं होता है। फिर आप एक स्टेज इसमें जाते हो जब आपको सांसें भी सांसों का भी एहसास नहीं होता है। वो जो स्टेट होती है वो समाधि की स्टेट है। यस डॉक्टर, You don't need a guru to tell you which state are you now. So when you practice, you observe breathing in and out, and you observe four states of breathing. First, when you're breathing a very coarse, you do this reverse counting. When all of a sudden your breathing becomes soft. Becomes soft now. When it becomes soft, you become very blissful. That means you feel serene, happy. Then after that, your breathing becomes very subtle. At that time, you cannot observe your breathing, very difficult to observe your breathing rate. So that time, down, your organs, everything, they do not need to work like mad and all. So at that time, many energy released now. So actually, you feel very energetic, and some people they feel ataxic, you know. I test you like taking the pill. Very, I test you, yeah. देखो, ये लेवल आप कौन से लेवल तक पहुंचे उसके लिए कोई गुरु नहीं चाहिए आपको बताने के लिए। आप खुद अपना अनुभव देखो, समझो और अपना खुद का लेवल कहाँ तक पहुंचे ये देखो। जैसे पहले जब हम उल्टी गिनती करते हैं, हम सांसों को देखेंगे, ये जब आपकी सांसें बहुत कोर्स होगी, बहुत डिप आवाज आएगी ये, तो आप अभी उस स्टेट में हो जहाँ कोशिश जारी है। उसके बाद जब आप दूसरे लेवल में जाते हो तो आपकी सांसें एकदम हल्की हो जाएगी, एकदम हल्के रेशम के धागे की तरह अंदर जाना शुरू हो जाएगा। आपको इस वक्त बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि अभी जहाँ एफर्ट था वहां कम एफर्ट लगने लगा है। तीसरी अवस्था में अभी क्या होगा, आपको सांसों का भी एहसास नहीं होगा, इतना पतला थिन सांस चलती है। उस वक्त क्या होता है कि कोई एनर्जी नहीं यूज हो रही, बॉडी के ऑर्गन्स का जो भी एनर्जी है वो भी नहीं यूज हो रहा। अब बॉडी के ऑर्गन्स अपने एनर्जी को कहीं यूज नहीं कर पा रहे, इसीलिए आपके अंदर एक अलग एनर्जी का अनुभव होता है। जैसे कि आपने किसी चीज का ड्रग्स लिया हो, जो हाई फीलिंग आती है वो वाली आती है। बहुत लोगों को तो वही नशे वाली फीलिंग वही अच्छी लगती है। और फिर लास्ट में आप जो चौथे वाली स्टेट में जाते हो जब पूरा एहसास ही खत्म होता है। यस डॉक्टर, When we practice this sunya, of course the body, the metabolism slow down and slow down. This thing. So that these are the four level of focus or samadhi that we need to teach the practitioner to realize which state are they in. They themselves know. They don't need the guru to tell them. इसीलिए शून्य में हम लोग ये सब सिखाते हैं, इसलिए ताकि जो शून्यति है, वो जो प्रैक्टिस करता है, वो खुद अपना ही लेवल ढूंढ ले। उसे किसी गुरु की या टीचर की जरूरत नहीं कि बताने की तू कहाँ है। वो खुद अपना अनुभव से पता चलेगा वो कौन से लेवल में पहुंचा है इस अनुभव के। यस डॉक्टर, सो दिस फॉर दैट इज ओनली रिफरिंग टू द थर्ड गेट। थर्ड गेट मीन यू डिवाइडेड योर कंसंट्रेशन इन टू फोर लेवल। ओके, द फर्स्ट लेवल द वेरी कॉस माय वेरी कॉस बाय रिवर्स काउंटिंग, यू कमिंग डाउन, यू बिकम सॉफ्ट एंड हैप्पी, कमिंग अप फर्दर यू बिकम सॉफ्टर एंड वेरी वेरी पीसफुल, देन इवेंचुअली एवरीथिंग सिम स्टॉप नो ओके एवरीथिंग सिम स्टॉप एट टाइम द हैप्पीनेस ऑल्सो इज नो लॉन्गर देयर, बट द काइंड ऑफ सीरेनिटी, द काइंड ऑफ peace of mind, you will never forget it. You can only experience it by practice. ये बहुत बड़ा शब्द कहा डॉक्टर लिम ने कि ये सिर्फ अनुभव किया जा सकता है ये प्रैक्टिस से। तो मैं आपको वापस बता रहा हूँ, जो गेट थर्ड गेट पे
ये जो चार लेवल है ये आपने खुद एहसास करने चाहिए। पहला वाला जब आपकी सांसें कोर्स चल रही है, आपकी तकलीफ हो रही है, लेकिन आप ये करते ही प्रैक्टिस रिवर्स काउंटिंग करते हो तो आपको एहसास होता है कि आपकी जो सांसें है वो सांसें अभी धीरे धीरे होने लगी है, काम होने लगी है, तो मन शांत होने लगा, अच्छा लगने लगता है। दूसरे लेवल पे आपको ये फीलिंग आती है कि अभी और हल्का हो गया तो अच्छा लगने लगा, खुशी होती है। और तीसरे लेवल में जब आपको कुछ भी नहीं करना पड़ता और आपको वो अलग एनर्जी जो खुद शरीर के अंदर से आती है एक्सटेसी वाली, वो फीलिंग आती है। और चौथे में आप एक ऐसी स्थिति में जाते हो जब आपको कोई भी तरह की आपको फीलिंग नहीं होती, आप पूरी तरह बैलेंस में आ जाते हो, एक समता स्थिति में आ जाते हो, एक समाधि स्टेट में आ जाते हो। यस डॉक्टर। So in Samatha, the first two levels, of course, you can still do reverse counting. First level is your breathing, it's very coarse, with normal breathing, then it becomes subtle, you still can you do the reverse counting because you can still feel. But when it comes to the level T, you know, the breathing becomes subtle or becomes very long, you know, okay? So counting may not be practical. So the time you stop the counting. When you stop the counting, you can't even follow the breathing, you know, because you cannot attach your breathing, becomes so subtle. You also very difficult to what they call to feel your breathing. What you do now? अब ये हम जब बताते हैं तो पहली वाली स्थिति में जो आप उल्टी गिनती करते हो, उल्टी गिनती करके आप सांसों पे फॉलो भी करते हो, तो इसमें आप पहली स्थिति में आप किसी तरह अपने मन को शांत कर रहे हो, अनुभव कर रहे हो खुशी का। तीसरे वाले जब लेवल पे जाते हो, जब मन जो ये सांसें बहुत ही हल्की तरह चल रही है कि एहसास भी नहीं हो सकता कहाँ से चल रही है, पता भी नहीं चलता कभी कभी, वो स्थिति में अब क्या करोगे अगर ऐसा हो गया, जहाँ पे अलग अनुभव तो मिल रहा है खुशी का, लेकिन करोगे क्या? यस डॉक्टर। So when you reach this stage, okay, you want to reverse counting, you cannot count because the you want to follow the breathing also, you cannot follow, but the breathing is become so subtle, okay, now you go to the gate number 4. अब जब आप ये तीसरे लेवल में, जब आपको सांसें भी अनुभव नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रही, तो आप उल्टी गिनती भी नहीं कर सकते हो, ना उसको फॉलो कर सकते हो, आप खुद ब खुद एक चौथे गेट में चले जाते हो, आपका चौथे गेट में स्वागत है। यस डॉक्टर। या ओके, ग्रेट विपासना। डॉक्टर योर वॉइस कट। Yeah. Actually, this fourth gate is the great vipassana, okay, or we call it maha vipassana. This is the fourth gate. ये जो चौथा गेट अभी जो खुल गया है, ये इसे कहते हैं the great vipassana या the यानी अमहा जिसको बोलता है vipassana का गेट, ये आपका चौथा वाला खुल गया है। Yes, doctor. Then you started to realize the teaching, you know, the Dhamma. You have the first hand insight into the Dhamma. Okay, for example, the law of cause and effect. Then you can realize, you know, today my state, I come to this state because of such and such a thing. Sometimes many things you can recall. ये वाले स्टेट में जब जाते हो, चौथे वाले जब आपका दरवाजा खुल जाता है, तब आप एक अलग स्टेट में जाते हो। अब आप का जो है नजरिया बदल जाता है, आप हर चीज को एक नजर से देखने लगते हो, अलग नजर से देखने लगते हो, अब आप हर चीज के धर्म को देखने लगते हो और ये फिनोमिना जो नेचर का है वो देखने लगते हो, जैसे कॉज एंड इफेक्ट, कार्य कारण भाव समझ में आता है। हर चीज के पीछे आप अपना एक नजरिया लगाना शुरू कर देते हो और ये बहुत ही अलग अनुभव है। यस डॉक्टर। And of course, in this Maha Vipassana, there's a lot of teaching, you know, in this Maha Anapana Smriti Sutra, there's a lot of things, but today we are not going details of that. I mean, when you read this thing, you know, you will observe the world very differently. जब आप ये चौथे वाले गेट में पहुंचोगे, आपका नजरिया बदल जाएगा, आप इस दुनिया को अलग नजर से देखने लगोगे, आप अलग नजर से देखने लगोगे, पूरी दुनिया आपके लिए बदल जाएगी और उसके साथ आप खुद भी बदल जाओगे। ये अब महा अन्नपान स्मृति सूत्र में इस वक्त ये स्टेज में बहुत सारी चीजें बताई गई, जो फिनोमिना जो धर्म के बारे में बताया कि क्या क्या होता है उसके बारे में सीख, लेकिन ये वक्त उसके लिए नहीं है, वो कभी आगे वाले वक्त में हम उस पर बात करेंगे। लेकिन एक चीज पक्का है कि आप ये फोर्थ गेट के वक्त आपके नजरिए को पूरा बदलना शुरू कर दोगे। यस डॉक्टर।
And actually, all of us, our mind is very powerful now. Actually, all of us, we have the power of miracles. Okay, so many people, when they reach this gate 3 and gate 4, there are many miraculous things happen in their life now. अब देखो हमारे सब के अंदर वही क्षमता है, वही अद्भुत चीजें करने की क्षमता सब में है, जिसे हम चमत्कार कहते हैं। जब चीजें अद्भुत होती है हमारे हाथ से तो उसे चमत्कार कहते हैं। तो चमत्कार तो सबके लाइफ में हम कर सकते हैं। जो व्यक्ति तीसरे और चौथे गेट में पहुंचता है उसके लाइफ में अद्भुत चमत्कार शुरू हो जाते होना। यस डॉक्टर, आई गिव यू अ फ्यू एग्जांपल। सम पीपल दे कीप सम आर्टिफैक्ट्स लाइक द सारीला, okay, the relics of some guru, some this thing, and the thing multiply by itself. मैं एक उदाहरण देना चाहता हूँ। कुछ कुछ व्यक्ति लोग अपने घर में ना जो शरीला होता है, मतलब रेलिक्स होते हैं किसी गुरु के या महान व्यक्तियों के, तो वो जब घर में रखते हैं तो ये तीसरे या चौथे गेट में पहुंचने के बाद वो खुद ब खुद बढ़ना शुरू हो जाते हैं, मल्टीप्लाई होते हैं। यस डॉक्टर। Yeah, yeah, yeah. I have at least my friend, you know, not my student, my friend, two of them. You see, one of them he open and read the sutra, you know, and the pearl come out, you know, come out from the sutra. अभी डॉक्टर लिम के कुछ फ्रेंड्स हैं, दो फ्रेंड्स हैं, इनको इन्होंने भी ऐसा चमत्कारी अनुभव देखा है। जब वो सूत्र पढ़ते थे तो अंदर से मोती निकलते थे, और ये अनुभव उन्होंने खुद डॉक्टर लिम को बताया था। यस डॉक्टर, वन ऑफ देम हिज गुरु गिव हिम सरीला द स्मॉल दिस रिलिक्स नो वेरी स्मॉल नो इट लुक लाइक स्मॉल पर इट मल्टीप्लाई नो इट कम मल्टीप्लाई एक व्यक्ति को एक उनके गुरु ने एक छोटा सा शरीर दिया था, एक टुकड़ा दिया था। उस टुकड़े को उन्होंने जब रखा था अपने एक बोतल में तो वो खुद ब खुद मल्टीप्लाई हो गया, खुद ब खुद। ये भी चमत्कार उन्होंने देखा हुआ है। यस डॉक्टर। एंड सम पीपल दे कैन हैव द एक्स्ट्रा ट्रैवलिंग, दे ट्रैवल टू सम कोई कोई व्यक्ति को एक अलग ही चमत्कारी गुण आ जाते हैं उनके लाइफ में कि वो अब अपने अंतरिक्ष की यात्रा पे भी निकल जाते हैं, कोई यहाँ वहाँ घूम के भी आता है। यस डॉक्टर। सो सम ऑफ माय स्टूडेंट्स सो दे कैन सी समथिंग वेरी फार अवे, यू नो समथिंग हैपनिंग फार अवे आल्सो दे कैन सी। और डॉक्टर लिम के कुछ स्टूडेंट्स हैं, उसमें मैं भी हूँ, ऐसे उनको बहुत दूर की चीजें भी दिखाई देती है, तो ये बहुत अद्भुत चीज है। ये खुद ब खुद आना शुरू हो जाता है, ये चमत्कारी गुण। यस डॉक्टर। एंड सम आल्सो कैन सी व्हाट इज हैपन टुमारो द आफ्टर टुमारो द इमेजेस फ्रेश अप देयर माइंड। और ऐसे कुछ स्टूडेंट्स हैं जी, ये थर्ड और फोर्थ गेट में जब आने के बाद इनको खुद ब खुद कल क्या होगा या जो होने वाला है इसकी इमेजेस इनके आंखों के सामने फ्लैश की तरह निकल आते हैं। यस डॉक्टर। But there is a word of caution from this MAS, Maha Anapana Smriti Sutra. Your last sentence. Yeah, there is some warning, word. A warning from the sutra to us about this, all these miracles. एक जो महा अन्नपूर्ण स्मृति सूत्र है उसमें कुछ एक वार्निंग दी हुई है ये सब मिराकल्स जब ये चमत्कार के लिए। यस सर। सम पीपल आस्क बुद्धा नो नाउ आई रीच दिस स्टेट माय ब्रीदिंग स्टॉप माय बॉडी बिकम कंप्लीटली ब्लैंक ओके हैव आई एंटर्ड निर्वाणा। अभी कुछ लोगों ने बुद्ध को पूछा कि मैं ये जो स्टेज है एक एकदम अलग ही अनुभव, अभी मेरे सांसों का भी एहसास नहीं है, किसी चीज का नहीं है, मैं ये चौथे स्टेज तक पहुंच गया हूँ, क्या मैं निर्वाणा तक पहुंच गया हूँ? ये सर। And some people they can do the transfer now. At one instant they are here, disappear, then they appear in another state. Now, are they attain nirvana already? कुछ कुछ व्यक्ति तो यू नो टेलीपोर्टिंग की तरह एक एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंच जाते हैं, और वो व्यक्ति भी पूछते हैं कि क्या मेरे अंदर मैं निर्वाणा में पहुंच गया हूँ? ये तो नो इज वेरी वेरी फार फ्रॉम निर्वाणा। ओके सो द एमएस यू इज अ वेरी गुड एग्जांपल नो ओके यू प्रैक्टिस दिस शून्य इज लाइक रबिंग द वुड नो रबिंग द वुड टू गेट द फायर ओके सो ऑल दिस थिंग इज जस्ट अ स्मोक नॉट द फायर। अच्छा, ये महा अन्नपान स्मृति सूत्रा में बहुत बढ़िया तरह से इसे समझाया गया है कि ये चमत्कार जो है ये निर्वाणा नहीं है,
ये उन्होंने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया। उन्होंने बोला कि जो लकड़ी लेके पुराने जमाने में आग करते थे, ऐसे घिसते थे, घिस घिस के पे आते थे, तो पहले जब ऐसे घिसते थे तो धुआं आता था, लेकिन धुआं आग नहीं है, ये जो चमत्कार है ये निर्वाणा नहीं है। यस डॉक्टर, So we should not be throw away all the miracles now. In our sunya practice, we cling to no miracles. Miracle is useless to us. इसीलिए ये जो चमत्कार, ये धुएं की तरह, इसके साथ अटैच होके कोई मतलब नहीं है, इसको हम शून्य प्रैक्टिस में छोड़ देते हैं। हम अग्नि की तरफ जाने वाले, हमको आग चाहिए, धुएं से हमारा कोई लेना देना नहीं, इसलिए चमत्कार की बातें भी नहीं करते हम। यस डॉक्टर, We have seen many gurus, no? With a little bit of miracles, wow, they just claim, they just make so much noise, guarantee enlightenment, all this and that, and all. They are not right guru. ऐसे बहुत बहुत गुरु है जो ये छोटी छोटी चमत्कारी की चीजें दिखाएंगे, जो शायद पहुंचे रहेंगे तीसरे चौथे गेट तक, और वहां पे उनको ये अनुभव होता है, और वो लोगों को ये बताते कि यहाँ पे आगे, और चमत्कार दिखाने शुरू करते, और गारंटी एनलाइटमेंट दुनिया को बताते कि चलो आ जाओ, मैं आपको गारंटी एनलाइटमेंट दूंगा। लेकिन ये जो है ये गलत है, ये गलत गुरु है, ये सही लोग नहीं है जो आपको सही दिशा में लेके जाएंगे। ये डॉक्टर, The reason is very simple, no? The world is not perfect, no? Okay, these miracles, no? You cannot match you with the world. You still have to face the world, no? The first still imperfect, no? The sun still come from the east, go down from the east. It doesn't care, no? Whether you can fly in the air, you cannot fly in the way. The world, what they call, do not. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। ये जो चमत्कार होते हैं या चमत्कारी बन जाओगे आप, तो इसका और इस दुनिया से कुछ लेना देना नहीं। दुनिया जो है अपनी तरह चलती है, ये इम्परफेक्ट है, ये वैसे ही चलेगी, और यहाँ पे आप हवा में उड़ो या वहाँ कुछ नहीं, आपको जो जिंदगी जीने के जो तकलीफें उठानी है वो तो उठानी ही पड़ेगी, और आपको उसके लिए तैयार होना जरूरी है, ना कि चमत्कारों के गुण को प्राप्त करके आप यहाँ से वहां उड़ो या ये वो करो, इससे कुछ नहीं होने वाला। यस डॉक्टर, I sometimes I like to quote this is Lao Tzu, no? Okay, in the ancient China, when they pray to the heaven, they use the straw, no, to make the animal sacrifice. With Taoism, they are not allowed to kill animal, no? So they put it into pig, into dogs, this thing. Okay, so he said that to the heaven, you are just the straw dogs, no? Don't talk too great about yourself. ये जो अभी चाइना में ना जो एनिमल सेक्रीफाइसेस अलाउड नहीं थी, लेकिन फिर भी लोग करना चाहते थे, तो वो लोग क्या करते थे, अपने घास से बनी हुई कुछ जानवर बनाते थे, कुत्ते बना दिए, कोई अलग जानवर बना दिया, गाय बना दिया, और फिर उसको वो कट करके ऑफर करते थे। तो लाओजू करके जो फिलोसोफर है, बड़े फेमस है, जो ताओजम के प्रमोटर भी माने जाते हैं, जिनकी वजह से शुरू हुआ, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोल दी कि ये दुनिया जो है ये तुम्हारे ये तु, तुम उसके लिए वो जो घास से बने हुए खिलौने की तरह, वो कुछ मैटर नहीं करते, तुम उसके लिए इनसिग्निफिकेंट हो। यस डॉक्टर, So, okay, sometimes when a student gets a miracle, they are very excited, they come to us now. We ask them one question now. Have this solved your day-to-day problem? It do not solve your problem. Don't talk, no. Throw it away, no. Useless, no. मेरे पास मेरे स्टूडेंट जब आते और मुझे बताते कि ये मिरेकल हुआ, ये हुआ, तो मैं पहला सवाल पूछता हूँ, क्या उस मिराकल से तेरा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ, लाइफ का प्रॉब्लम सॉल्व हुआ? अगर नहीं हुआ तो इसे छोड़ दे, इससे कुछ लेना देना नहीं है, जीवन जीने के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना ये ज्यादा जरूरी है, ना कि ये मिराकल्स को देखना। यस डॉक्टर, Sunya, Sunya is for two things only, no? Peace and prosperity. Will it bring peace to you? Will it bring prosperity to you? Okay, if you can fly to Jupiter, come back, do you have to pay your bill? You have to, you have to pay your mortgage? You have to then. शून्य का एक ही उद्देश्य है, वो है शांति और समृद्धि। क्या ये चमत्कार आपके वो दो चीजें दे पा रहा है? आप यहां से लेके अंतरिक्ष की यात्रा पे जाके जुपिटर से वापस आ रहे हो, उसके बावजूद आपके घर का लाइट बिल, पेट्रोल का बिल, आपके बच्चों का स्कूल का फीस, ये सब भरना ही पड़ेगा। तो ये सब चमत्कार की गुण लेके भी आप करोगे क्या? यूजलेस है वो सब चीजें। यस सर, So actually, when this miracle happened, no, according to MAS, no, actually it's your mind go astray. Really. Your mind is powerful, no. Okay, you can see something, can do this thing, or this thing. Then you have to come back to practice, no. That is a gate number 5. Return, always return back to practice, no. Don't get too excited with your miracles. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखो, हम चौथे गेट पे थे, ये सब अनुभव होने लगा, अभी मन आपको बहुत सारी चीजें दे रहा है यहाँ वहाँ, आप उसमें फंसना मत। अगर उसमें फंस गए तो गए,
आपको अपने मन को वापस प्रैक्टिस में लेके आना है। तो यहां शुरू होता है, आप ये चौथे गेट से सीधा जाते हो हमारे फिफ्थ गेट में, और इसमें वापस आपको वापस प्रैक्टिस करना है, जिसको कहते हैं रिटर्निंग टू समाथा। आपको वापस जाना है प्रैक्टिस में, आपका मन कहीं भी चला जाए, जुपिटर विपिटर कहीं भी जाए, वापस इसको प्रैक्टिस में लेके आना है। इसीलिए ये पांचवा गेट। Yes, no, returning have two meaning, no. One is when you practice, your mind go astray, you pull yourself, no. This thing. Secondly, the eight normal paths, the right path, no. If whatever you do day to day, you know, the path is wrong, no. You pull yourself, come back and follow the right path. This is the meaning of returning. यहाँ पे जो returning to samatha जो है, इसका actually returning के दो अर्थ हैं। एक अर्थ ये है कि आपका मन अगर ये चौथे गेट के वक्त कहीं और चला गया, कुछ चमत्कार दिखाया, कुछ गया, तो आपको वापस उसको लेके आके वापस प्रैक्टिस में जाना है, वापस तीसरे चौथे गेट से होते हुए वापस आना है। ये हो गया एक अर्थ। और दूसरा अर्थ है जो एट फोल्ड पाथ है, जो डॉक्टर लिम आगे चल के हमको सिखाएंगे, इसमें से भी आपके जीवन में कुछ हो गया है, कुछ गलत हो गया है, तो आपको उसका अनुभव होना चाहिए, आप उन्हें पीछे जाके देखना चाहिए क्या हुआ, और यहाँ से आपने वापस रिटर्न करके वापस यहाँ से अपने लाइफ को चेंज करना चाहिए। Yes, doctor. So now you can understand now. So in this minor samatha vipassana, you just sit there, okay? You just reverse counting, you observe your this thing. But when you come to this maha samatha vipassana, you're no longer sitting there, no. You involve yourself with your day to day this thing, with the world, with this thing. This is a big engagement. With you no longer just sitting there, no. That's why we call it the maha samatha vipassana. Very good. ये जो आपने पहले जो हमने छोटी वाली समता विपासना देखी थी, वहां पे हम बैठे थे, सासों को देख रहे थे, हम अपने दुनिया में थे, एक छोटी सी दुनिया, अपने आप को संभाल रहे थे। लेकिन आप जैसे देखोगे तीसरी चौथी और आगे वाली जो समता विपासना की जो लेवल है, इसमें जिसे हम कहते हैं महा समता विपासना, जो ये ग्रेट वाली है, इसमें क्या होता है, अब आप खुद के बारे में नहीं सोच रहे, आप पूरी दुनिया के बारे में सोच रहे हो, आप पूरी दुनिया में साथ शामिल हो गए हो, अब आपका पूरा रोल ही बदल गया है। यस डॉक्टर, this small samatha vipassana, you observe the, you reverse counting, you observe the breathing, then you forget your observation, you go back, they say this is so small returning. जब आप ये माइनर या छोटी वाली समता विपसना करते हो, जब आप ध्यान रखते हो और उल्टी गिनती करते हो, फिर आप सांसों पे ध्यान रखते हो, सांसों की ध्यान रखने के बाद वापस मन भटकता है, वापस आप जाते हो, वापस उल्टी गिनती करते हो, वापस सांसों पे ध्यान रखते हो, ये जो है उसको भी रिटर्निंग कहा जाता है। यस, then after you practice this one, you go into state 3, state 4, this about gate 3, gate 4, then you engage yourself with the world. So when you engage with the world, sometimes the world is good to you, sometimes the world doesn't good to you. You when you get angry, when you get agitated, everything, come back to the practice, okay? This is the big returning, the gate number 5. Abhi jab aap ये प्रैक्टिस करोगे और तीसरे चौथे गेट तक पहुंचोगे, जब आप ये चीज को लेके आप समाज में जाओगे, आपकी लाइफ में जाओगे, तब आपको जो तकलीफें होगी, जैसे गुस्सा आ गया, किसी चिड़चिड़ हो गई, कुछ हो गया, तब आपको वापस आना है, वापस प्रैक्टिस पे जाना है, अपने मन को वापस उसको फॉलो पे लगाना है, सब काम वापस करना है तीसरे और चौथे गेट का। इस चीज को कहते हैं पांचवी गेट, जो हम बोलते हैं रिटर्निंग, वापस आना। यस डॉक्टर, you have to be very careful, you know. We are not asking you to control your emotion, control your feeling. No, you cannot control, you know. You engage yourself, engage. When something went wrong, come back, you know. This is बहुत important है, ये बहुत important है। डॉक्टर लिम ने जैसे समझाया, हम कहीं भी आपको इसमें शून्य में कभी नहीं सिखाते कि आप कंट्रोल करो अपने फीलिंग्स को, सप्रेस करो अपने इमोशंस को, ये कभी नहीं सिखाते, हम सिर्फ देखना सिखाते। और अगर गुस्सा भी आता है तो आप गुस्से को आप दबा के नहीं आ सकते हो, आपको वापिस आना है प्रैक्टिस में, प्रैक्टिस से ही उसको आपको संभालना है। ये डॉक्टर, so in Sunya, we never control our emotion, we never suppress our emotion, we don't suppress everything, you know, this thing. Only thing is that we engage ourselves in a come back. This is yoga.
अब देखो यहाँ पे इसीलिए शून्य में हम कभी भी कोई भी फीलिंग हो, इमोशन हो, इसको कभी सप्रेस नहीं करते। इसको हम जैसा है वैसा देखते हैं, उसको उस दुनिया में यूज अगर करना है उस करेंगे, उससे नुकसान हो रहा है हम नजरिए से देखेंगे और फिर आके वापस प्रैक्टिस करेंगे, फिर उस पर सोचेंगे, वापस जाएंगे, ये जो हमारा आना जाना रहेगा। यहाँ हमको समझना चाहिए ये जो वापस आके एक होना है उसके साथ, इसको कहते हैं योगा। Some school they try to control the emotion. You see, if anything happen, they control, control, control. This is not the real practice, no. So after some time, when something happen beyond the control, then they get irritated. They become super angry. They become very, very wild. Then they become very, very funny. ये जो बाकी के स्कूल जो सिखाते कि सप्रेस करो अपनी इमोशंस को, कंट्रोल करो, एंगर मत करो, ये करो वो करो, ये स्कूल्स ये उस व्यक्ति को ऐसा बना देगा कि आगे चल के वो व्यक्ति अपने अंदर वो दबा दबा के एक एक ज्वालामुखी की तरह अंदर सिर्फ दबोचे रहता है, और एक वक्त ऐसा आ जाता है जब वो ब्लास्ट हो जाएगा और वही इंसान जो शांत था, वही गुस्सेला, वही सब कुछ चिड़चिड़, वही सब चीजें आपको देखने मिलेगी उसके अंदर। यस डॉक्टर, You still remember our law of engagement, this thing. Many people say that you should set your goal, set a हाँ strategy, set your action. No. Oh, you say no. Set your action. Okay, something is wrong, in this thing. Then you set a strategy. Okay, this thing. And then eventually you know where you are going. देखो अब तक ऑल बिजनेस स्कूल्स या जो भी है वो हमको यही चीज सिखाते हैं। फर्स्ट स्टेप क्या है, पहले आप अपनी प्लान बनाओ, फिर स्ट्रेटेजी बनाओ और फिर गोल अचीव करो। लेकिन डॉक्टर लिम ने मुझे भी सिखाया और बहुत अच्छा से इसका उल्टा, मैं वो उल्टा, हाँ उल्टा, पहले काम करो एक्शन, फिर उसके बाद आपको प्रॉब्लम आएगी, प्रॉब्लम सॉल्व करो, उसके लिए स्ट्रेटेजी बनाओ, और स्ट्रेटेजी बनने के बाद वो खुद ब खुद प्लान हो जाएगा। यस डॉक्टर, So you act, hey, something went wrong, no. This you go back, you chin. तो पहले काम करो, काम करने के बाद पता चलता है ये नहीं चल रहा, ये कुछ है तो जाके वापस फाइन ट्यूनिंग करो, फिर वापस जाके काम करो। ये करने से आपको वो चीज करने में समझ भी आएगा, आपकी स्ट्रेटेजी बनेगी। ये जो है This also the practice of the sunya, okay? This thing. So lastly, okay, after you practice this thing, then eventually you come to a stage, no? Okay, whatever happened in this world no longer can affect you. Then you go to gate number six. Your mind will be cleansed. अब ये आप जब करोगे, ये हम प्रैक्टिस जो बोल रहे हैं फाइव, तो खुद ब खुद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, आप छठे गेट में चलोगे जब आपका मन पूरी तरह साफ हो जाएगा, पूरी तरह क्लीन हो जाएगा। अब आपका मन इतना शांत हो जाएगा, सब कुछ होएगा, अब आपको कुछ नहीं हो सकता। आप अभी उस स्टेज में पहुंच गए हो, एक अलग ही फीलिंग आएगी आपको अंदर। यस डॉक्टर, So come back returning. You do something wrong, you come back. You do something right, you what they call you endorse it further. Okay, this are the thing. So that after some time, your mind become very serene. Your mind become very clean. So this is the thing. This is the only way to achieve nirvana. बहुत ही सिंपल तरीका बताया है निर्वाण प्राप्त करने का, कि पहले कि आप कुछ करो, वो अगर गलत है तो उसको सुधारो, वापस आओ, वापस करो सही, वापस जाओ, वापस करो अगर गलत कर रहे हो, अगर कुछ सही कर रहे हो तो उसको एंडोर्स भी करो, वेरी गुड, फैंटास्टिक, आप उसको जाओ। यही करते करते आपका जो ये छठा दरवाजा खुलने वाला है निर्वाणा की तरफ। यस डॉक्टर, महाअनापान स्मृति सूत्र में भी क्लियर, ओके, रिवर्स काउंटिंग अलोन यू कैन अचीव निर्वाणा, फॉलो द ब्रीथिंग कैन अचीव निर्वाणा, ओके, यू गो टू समाता, ओके, समाधि, इवन योर ब्रीथिंग स्टॉप यू कैन अचीव निर्वाणा, ओके, दिस यू गो फॉर दिस महा विपासना, ओके, इवन यू हैव अ लॉट ऑफ मिरेकल्स, यू स्टिल डू नॉट रिवर्स दिस द When you do something wrong, keep on returning, doing something right, keep on answering. Then you cleanse your mind, then only then you can enter nirvana. महाअन्नपाना स्मृति सूत्र में बहुत क्लियरली मेंशन किया गया है कि फर्स्ट आप ये जो फॉलो द ब्रेथ करोगे, सिर्फ वही सोचोगे वही करके मैं निर्वाणा प्राप्त करूंगा, नहीं।
आएगा। फिर आप उल्टी गिनती करोगे या फिर सिर्फ फॉलो द ब्रेथ करोगे, तो नहीं आपने, चलो ठीक है पहला दूसरा गेट हो गया, तीसरा अगर आपने बोला कि नहीं अभी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, फीलिंग लग रहा है, और आप समता की स्टेट में हो और आपको लग रहा है कि यही स्टेज में आपको निर्वाणा मिलेगा, नहीं, उसके बाद आपको ये जो चौथी वाली गेट में आपको चमत्कारी मिल रही कि अभी आप एकदम समाधि की स्टेट में भी आ गए हो और बहुत सारी चीजें हो रही है, और वहां भी अगर आपको लग रहा है निर्वाणा मिलेगा तो नहीं, पांचवे वाले गेट में जब आपको ये करना है, जाके करना है, वापिस आना है, वापिस जाके करना है, वापिस आना है, ये जो आना जाना रहेगा, जब आपको करते करते गलत हो गया वापिस आओ सही करो, सही किया तो वेरी गुड और सही करो, वापिस गलत आया तो वापिस सही करो, यही तरीके से आपको छठा गेट मिलेगा जो निर्वाणा की तरफ लेके जाएगा। यस डॉक्टर। सम गुरु मेरे को तो समा उतर प्रैक्टिस थे के सम समा समाधि यू नो जैसे समाधि, ओ समाधि, ओके द आई एम इलेक्टेड यू नो द गॉड हैड एंडोर्स मी यू नो देन ही गो एंड स्टार्टेड टीचिंग पीपल एंड क्लेम हिमसेल्फ टू बी द मैसेंजर ऑफ गॉड या दैट इज वेरी कॉमन डॉक्टर। ए टू वेरी कॉमन अचीव अ स्टेट, दे अचीव अ स्टेट ऑफ समाधि, एंड समाधि या समाधि दे कंसिडर दैट एज द स्टेज ऑफ आ एनलाइटनमेंट, फिनिश, देवरी दीवाना आया या दे निर्वाण। अच्छा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी हमारे यहाँ भी बहुत ये कल्पना है कि समाधि ही निर्वाणा है, नहीं, एक स्टेज है वो, यहाँ पे कोई जंगल में जाके कोई साधु वहां बैठता है और वहां पे उसको अनुभव होता है एक समाता का, समाधि का, उसको अभी सब कुछ शांत लगता है, तो वो एक स्टेज में पहुंचा है, वो निर्वाणा की तरफ पहुंचा नहीं है। निर्वाणा में आपको ये जो आके यूज करके वापस आना जाना ये करते ही जाना है, इसके सिवाय कोई और ऑप्शन नहीं है। ये डॉक्टर, So people do ask Buddha, but this is small. This no. तो लोग जब बुद्ध को पूछते तो बोलते ये सब धुआ है, आग नहीं है, आग अलग होती है। यस डॉक्टर। So we're going to close with one real story. I think I told you ओके before. I think in the Song Dynasty, there's one very famous this poet. Okay, Su Tong Po, Mr. Su, oh, very famous. मिस्टर सू करके सॉन्ग डोनेसी में एक अच्छे पोएट थे। मैं एक कहानी से आपका ये जो मेरा प्रोग्राम खत्म करूंगा डॉक्टर लिम की कहानी सुनो आप। यस डॉक्टर। So one day he meditated and achieved samadhi. हाँ, वो व्यक्ति जो था सू, वो जो कविता लिखता था, वो उसको एक दिन वो ध्यान करते करते वो एक स्टेज पे पहुंचा जहां उसको समाधि का अनुभव हुआ, वो उसने अचीव कर लिया समाधि को। यस So he know a monk opposite the bank. No, there's a river between his house and the temple. So that he write one poem. No, okay. You see, send to the monk. See my level. He say, I am a purple lotus. अभी यहाँ पे जो वो सू जो था वो उसने जब समाधि का अनुभव किया तो उसको लगा कि अभी मैं किसी को तो बताओ, तो एक नदी के उस पार उसका एक दोस्त रहता था जो अच्छा एक मोनेस्ट्री चलाता था, तो उसने सोचा कि उसको मैं कहानी लिख एक पोएम लिख के भेज देता हूँ। तो उसने पोएम लिखा कि मैं एक ऐसे कमल में बैठा हूँ, इनो जो इनो नील रंग की कमल में बैठा हूँ, वो ये अनुभव कर रहा हूँ। हाँ यस डॉक्टर। And the wind from all from eight direction, you know, cannot move me. You know, whatever wind comes, also I am sitting there without moving. You know, I have achieved nirvana. तो वो वहां बैठा हुआ, उसने जब कविता लिखी कि उसने बोला मैं ऐसे कमल पे बैठा हूँ और ऐसे सुख का अनुभव कर रहा हूँ कि मुझे कोई भी हवा, कोई भी दिशा की हवा अगर आए मुझे हिलाने की कोशिश की तो मैं हिल नहीं पाऊंगा। ये सही है। So he expect the monk to give him very high pressing, a very high stress. Okay. So you know what the monk? The monk just write it's just false thing, no, useless. तो ये जब जो हमारे सूजे थे कवि, इन्होंने जब वो कविता लेके भेजी उनके दोस्त के पास जो उधर थे मोनेस्ट्री, उनका एंडोर्समेंट मिलने के लिए, तो वो जब उन्होंने पढ़ा तो उन्होंने देखा और उन्होंने उस पर लिख दिया FART, मतलब पाद लिखे, उसे छोड़ दिया, दे दे उसको वापस। यस डॉक्टर। So you get very angry, you know. How can you comment this or this? Okay, you man, you know, you such a declaratory word, you know. It because fasting, you think you fasting, that is very abusive word.
वो बड़ा गुस्से में आया हम। सू ने सोचा, अरे यार ये कैसे लिख सकता है, FART फार्ट कैसे लिख सकता है, इसमें पाद का नाम कैसे लिख सकता है, इतना तू एक मॉन्क है, इतने अच्छे दर्जे का ऐसे गंदे शब्द लिख के मेरे कविता को तू यू नो डिग्रेड कैसे कर सकता है। यस डॉक्टर, So he said, using such a regulatory word to me, I will go and see him. So he asked his, what do you call, his, what, doctor, last sentence, what? He had what? No, he prepared a big boat, you know, and with his follower, he go and see the monk. He want to have a face off with the monk. शू बड़ा ही गुस्से में था, गुस्से में आ गया था कि ये ऐसा लिखा है, बोलते मुझे जाके मिलना है ये मॉन्क को कि इसने ऐसे कैसे लिख, बड़ी वाली बोट बनाई, उसमें सब उसके जो स्टूडेंट्स थे उसको लेके वो वहां मिलने गया उसको, चला बात करेंगे गुस्सा दिखाने की। यस डॉक्टर, So when he entered the temple, no, before the temple door is closed, no, he cannot enter, but there are two writing beside the wall. अभी जब शायद उसके दोस्त ने पहचान लिया रहेगा कि ये आने वाला है गुस्से में, इसलिए दरवाजा जो वहां का जो मोनेस्ट्री टेम्पल था उसका दरवाजा बंद था, और बंद होने के बावजूद बाहर उन्होंने दो कुछ तो मैसेज लिख के रखे थे। ये सो द मंग टू राइटिंग, ही से द विंड फ्रॉम इट डायरेक्शन कैन नॉट मूव यू, बट वन फर्थिंग यू नो ब्लो यू अक्रॉस द रिवर। तो उस एक्चुअली चिट्ठी में इसे ऐसे लिखा था कि आठों दिशाओं की हवाओं ने तुझे नहीं हिलाया, आठों दिशाओं की हवाओं ने तुझे नहीं हिलाया, मेरे एक पाद ये शब्द ने तुझे इस मतलब नदी के उस किनारे से इस किनारे तक ले गया है। यस डॉक्टर, सो की प्रैक्टिस प्रैक्टिस नो, सो व्हेन द थिंग डिवेटेड कम बैक दिस इज द ग्रेट विपासना, दिस असमर्था विपासना। इसीलिए शून्य में प्रैक्टिस करो, छोटी वाली विपासना समता विपासना करो, फिर बड़े की तरफ जाओ, ये करते करते आप एक लेवल तक आगे पहुंचोगे, यही फिर आप महा जो समता विपासना वहां तक पहुंच सको, ये करते रहो प्रैक्टिस। ओके, आई थिंक वी मेक सम कंक्लूजन। ओके, सो द फर्स्ट टू गेट यू प्रैक्टिस रिवर्स काउंटिंग, व्हेन योर माइंड इज कम नाउ यू गो फॉर द दिस फॉलोइंग योर ब्रेथ, then you forgotten following, then coming back, this is a small samatha vipassana. Yeah, अभी हम conclusion करेंगे, कुछ summary बनाएंगे। पहली वाली छोटी samatha vipassana क्या है? पहले उल्टी गिनती करना, दूसरा सांसों पे ध्यान देना, फिर सांसों पे ध्यान देते वक्त मन भटक जाए तो वापस उल्टी गिनती करना, वापस सांसों पे ध्यान देना, इसे कहते हैं छोटी समता विपासना। यस सर, So we are flip-flop between samatha and vipassana. Then after some time, you engage yourself, no, in a greater this thing, in a society, in a working, in this thing. Then whatever happening, okay, try not to let it affect you. If it affect you, you come back to practice. Affect you, you come back to practice. This is the great samatha vipassana. अब जो बड़ी वाली समता विपसना क्या है, जो ये छोटी वाली हम लोग प्रैक्टिस करते रहेंगे समता विपसना, इसमें फ्लिप फ्लॉप करते रहेंगे, लेकिन जब बड़ी वाली होती है, जब हम ये प्रैक्टिस को लेके समाज में जाएंगे, अपने लाइफ में यूज करेंगे, जब कोई तकलीफ आएगी वापस आके प्रैक्टिस करेंगे, वापस जाएंगे, वापस आके तकलीफ होगी तो वापस आएंगे, ये जब करेंगे इसको कहते हैं बड़ी वाली समता विपसना। Then eventually your mind will be cleansed. It will cleanse automatically. As it is, okay, that is the only way you can enter nirvana. ये आप जब करोगे, आना जाना, वापिस जाओ, लेके जाओगे, वापिस आओगे, तो ये आपके मन को पूरी तरह शुद्ध कर देगा, और यही शुद्ध मन के थ्रू आप निर्वाणा के अंदर जा सकते हो। Yes, doctor. I think it was clear. Yeah. Very, very. So clear. I think, we have more time. Maybe you discuss further on that. Today just an introduction of the sixth gate. Yes. आज सिर्फ इंट्रोडक्शन था, सोचो आज इंट्रोडक्शन था, करीबन एक डेढ़ घंटा सवा घंटा हो गया है, ये सिर्फ इंट्रोडक्शन था, आने वाले इसमें और डिटेल में जाएंगे और इसमें सवाल जवाब भी लेंगे। यस डॉक्टर, आई थिंक सो वी एंड आवर सेशन टुडे, या सो थैंक यू सो मच फॉर द शून्य टॉक्स, एंड वी सी यू अगेन नेक्स्ट संडे एट 5 PM विद अनदर टॉपिक ऑन शून्य टॉक्स। थैंक यू सो मच डॉक्टर, थैंक यू, बाय बाय।